देखे ना, ये मैंने वो जो अदरक और लहसुन की 2 तुरियाँ और 1 टीस्पून ज़ीरा और 1 दालचीनी का टुकड़ा। ये देखो कितना नाइस सा हो गया, देखो कितना कलर प्यारा आया माशाल्लाह। और इसके अंदर अब मैंने क्या डालना है, ये एक मैंने लेमन लिया, इसको हाफ लेना है मैंने, हाफ लेके तो काटा है, काट के उसका जूस निकाल दिया इससे, ये छोटी सी मशीन से ना। अब इसके अंदर ये मैं डालूँगी, ये लेमन ऐसे हो गया। और 1 टीस्पून मैंने ये डाली है हनी। अगर आपका दिल चाहता है तो ये डालें, अगर नहीं चाहता तो वैसे भी पी लें। ये सुबह खाली पेट पीना है और शाम को भी खाली पेट ही पी लें। तो ये मैं अपनी बेटी यास्मीन के नाम करती हूँ, उसको क्रेडिट जाता है क्योंकि उसी ने मेरे से पूछा बार बार, तो मैंने कहा चलो मैं आपको रेसिपी बना के तो बता दूँगी। तो ये मेरी बेटी के नाम है, यास्मीन के नाम, उसको क्रेडिट जाता है। और ये काम के लिए बहुत ही अच्छा है, ये एक टोटका है, ये आप इस्तेमाल करें, जो भी बहन भाई देखे ये इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको आराम आ जाएगा। और मुझे सब्सक्राइब करना ना भूलें, दुआओं में याद रखना। अच्छा, खुदा हाफिज़।